नमस्कार दोस्तों, मैं रिचा, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक हरी सब्जी की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसका नाम है तोरई और कई जगह पे इसको नेनुआ के नाम से भी जाना जाता है। मार्केट में तोरई दो तरह के मिलते हैं, एक हल्के हरे रंग के और गाढ़े हरे रंग के। हल्के हरे रंग के तोरई की सब्ज़ी बहुत ही मीठी और बिना मसालों के ही स्वादिष्ट लगती है। तोरई की सब्ज़ी को आप लंच और डिनर में एज अ साइड डिश भी रख सकते हैं। तोरई के सीज़न में तोरई को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें क्योंकि इसमें हाई अमाउंट ऑफ डाइटरी फाइबर मिलता है जो हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है और इससे हमें विटामिन सी, राइबोफ्लेविन, जिंक, थायमीन, आयरन और मैग्नीशियम मिलता है जो हमारे लिए बहुत हेल्दी है। तो देर किस बात की, आइए पहले इसके इंग्रेडिएंट देख ले फिर इसकी रेसिपी। दोस्तों, देखा आपने तोरई की सब्ज़ी बनाना कितना आसान है। इस तरह से बनी हुई तोरई की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है और इस सब्ज़ी को खासकर बच्चे बहुत पसंद करते हैं। और आपने देखा भी कि मैंने इसमें किसी भी पाउडर मसाले का यूज़ नहीं किया है। इस तरीके से आप तोरई की सब्ज़ी को बनाएं
और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा मुझे मोटिवेट करने के लिए। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। मेरे वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए ईट हेल्दी, स्टे ट्यून्ड।